ये हमारे सोना चांदी है जो कि आज जा रहे हैं। ये छोटे छोटे बच्चे थे जब हम इनको लेकर आए थे और इनके अंडे भी है। सबसे पहले मैं इनके अंडों को सेव कर लेता हूँ ताकि इनकी कोई निशानी हमारे पास रह जाए। को मैं लालू बबली के नीचे रख देता हूँ क्योंकि उनके भी अंडे आए हुए हैं। चलो भाई लालू साइड पर हटो, मुझे अंडे रखने दो। ये गए अंडे, चलो अब तुम ऊपर बैठ सकते हो। सबसे पहले मैं इनके पर बांध देता हूँ कि कहीं ये गाड़ी से फरार ना हो जाए। अब मैं इस डब्बे में सुराख कर लेता हूँ और हमारे सोना चांदी जा कहाँ पर रहे हैं ये मैं आपको कल बताऊंगा। और हमारे सोना चांदी आ गए, अब इनको जल्दी से डब्बे में पैक करते हैं। अरे सोने तुम क्यों बाहर निकल रहे हो, अंदर जाओ। चलिए ये गए डब्बे में। अब मैं इसके ऊपर टेप लगा देता हूँ ताकि ये बाहर ना निकल सके। और एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए मैं इसके ऊपर ये रस्सी भी बांध देता हूँ ताकि ये बाहर बिल्कुल भी ना निकल सके। और अब हम लोग इस सोना चांदी को लेकर चलते हैं और इनको देकर आते हैं। ये है बस ड्राइवर और ये है इनकी गाड़ी। हमने इनको सोना चांदी हैंड ओवर कर दिए हैं।